ये दोस्तों 2D प्रिंटर और स्कैनर के बारे में आपने सुना होगा, हो सकता है आपके पास घर में मौजूद भी हो। 2D प्रिंट्स आप भी करवाते हैं, कलर फोटोकॉपियां मैं भी करवाता हूं प्रिंटर से, लेकिन आज आपको 3D प्रिंटिंग के बारे में बताने जा रहा हूं। ये एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि आपका दिमाग घुमा देगी। 2D प्रिंट्स तो हम सब करते हैं, लेकिन ये 3D प्रिंटिंग क्या होता है, ये कैसी टेक्नोलॉजी है। अब इस चैनल के ऊपर मैं टेक्नोलॉजी को कवर करता हूँ, तो आज आपको 3D प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी के बारे में बताने जा रहा हूँ। ये ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कि आपका दिमाग घुमा देगी। मजा आ जाएगा आपको आज की वीडियो का, हैरान रह जाओगे वीडियो देखने के बाद। तो शुरू से लेकर आखिर तक वीडियो को जरूर देखना, और वीडियो देखने के बाद फेसबुक के ऊपर और अपने व्हाट्सएप के डिफरेंट ग्रुप्स के अंदर वीडियो को शेयर जरूर करना, ताकि सब लोगों को, तमाम पाकिस्तानियों को इस टेक्नोलॉजी के बारे में जरूर पता चल सके और आपका इंप्रेशन भी अपने दोस्तों और फैमिली में अच्छा हो सके कि आप यूट्यूब के ऊपर कमाल की और अच्छी मालूमाती वीडियोस भी देखते हैं। वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को शेयर जरूर करना, ताकि आपका अपना नाम भी आपकी अपनी कम्युनिटी के अंदर अच्छा हो। सब्सक्राइब करें टेक.pk यूट्यूब चैनल को, और साथ में इस बेल के आइकन को दबा दीजिए मेरी वीडियो सबसे पहले हासिल करने के लिए। तो जी हाँ दोस्तों, शुरू करते हैं। 3D प्रिंटिंग के बारे में आप लोगों को बताने वाला हूँ। 3D प्रिंटिंग को एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग भी कहते हैं। यहाँ पर ये पूरे के पूरे 3 डायमेंशनल सॉलिड ऑब्जेक्ट्स जो है वो प्रिंट करके दे देता है। जैसे अगर आपको कंप्यूटर चाहिए, माउस चाहिए, रिमोट चाहिए, टीवी का रिमोट चाहिए, बेसबॉल का बैट चाहिए, बास्केटबॉल चाहिए, आपके जूते चाहिए, कपड़े चाहिए, क्रिकेट का बॉल चाहिए, इवन आपको सोफा भी चाहिए, बेड भी चाहिए, टेबल्स भी चाहिए, कंप्यूटर की टेबल्स चाहिए, ये सब कुछ प्रिंट कर देता है। प्रिंटर के थ्रू प्रिंट होकर ये चीजें बन जाती हैं। पहले ये चीजें जो है सब्ट्रैक्टिव मैन्युफैक्चरिंग से बनती थी, किसी फैक्ट्री के अंदर कोई बंदा या कोई मशीन बनाता था इन चीजों को, लेकिन ये अब जो है एक मशीन के जरिए, प्रिंटिंग के जरिए प्रिंट होकर ये चीज़ें बाहर आएंगी और तैयार होती हैं। अब ये कैसी टेक्नोलॉजी है, काम कैसे करती है? काम इसका बड़ा सिंपल सा है। आपको सिर्फ एक कंप्यूटर में डिजिटल मॉडल बनाना होता है, 3D मॉडल। अगर आपको एक जूता प्रिंट करवाना है या क्रिकेट का बैट प्रिंट करना है, तो उसका आपको 3D मॉडल बनाना पड़ेगा कंप्यूटर के अंदर, सॉफ्टवेयर के अंदर। इसके अलावा 3D स्कैनर्स भी मौजूद हैं जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव होते हैं। इसके अलावा सस्ते 3D स्कैनर्स भी मार्केट के अंदर मौजूद हैं, जिसके अंदर पूरा का पूरा आप मॉडल को स्कैन कर सकते हैं। इसके अलावा 3D मॉडल सॉफ्टवेयर चाहिए होगा जो आपके कंप्यूटर के अंदर होगा, जिसके अंदर आप मॉडल बनाएंगे और उसको फिर सिंपली आप अपनी 3D प्रिंटिंग मशीन के साथ, जो 3D प्रिंटर होगा उसकी USB के साथ या ओवर द वाईफाई के साथ कनेक्ट करेंगे, और यहाँ पे जब अपने कंप्यूटर में आप प्रिंट का बटन दबाएंगे तो वहाँ पर जो आपका 3D मॉडल होगा, मशीन वहाँ पर प्रिंटिंग स्टार्ट करेगी और आपका पूरा का पूरा ऑब्जेक्ट वो 3D प्रिंट होकर बाहर आ जाएगा। अब ये 3D प्रिंटिंग जो है काफ़ी ज़्यादा दुनिया के अंदर ग्रो कर रही है। हैरानकुन बात यह है कि 2013 के अंदर 3.07 बिलियन से रेवेन्यू इसका बढ़ के 12.8 बिलियन पे इसका रेवेन्यू आ गया है 2018 के अंदर, और यहाँ पर रिपोर्ट्स कह रही हैं कि 2020 तक ये 21 बिलियन से भी एक्सीड कर जाएगा वर्ल्ड वाइड। तो ये एक रेवोल्यूशनरी टेक्नोलॉजी है जो कि दुनिया के अंदर एक तूफान लेकर आने वाली है हमारे फ्यूचर के अंदर। सिर्फ 2 से 3 सालों के अंदर ये 21 बिलियन डॉलर से बड़ी इंडस्ट्री बन जाएगी। यहाँ पर 3D प्रिंटिंग का इस्तेमाल कौन कौन सी इंडस्ट्री कर रही है? एजुकेशन के अंदर हो रहा है, स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज के अंदर हो रहा है। इसके अलावा ऑटोमोटिव इंडस्ट्री के अंदर 3D की गाड़ियाँ, 3D की पूरी गाड़ियाँ प्रिंट हो रही हैं। पूरी की पूरी गाड़ी जो पहले फैक्ट्री के अंदर बनती थी, अब वो आप अपने कंप्यूटर के अंदर मॉडल बना के उसको 3D प्रिंटर से उस गाड़ी को प्रिंट कर सकते हैं। इसके अलावा एविएशन के अंदर जहाज़ों के बहुत बड़े बड़े पार्ट्स जो हैं यहाँ पर 3D मैन्युफैक्चर हो रहे हैं। यहाँ पर रिपोर्ट्स के मुताबिक 2017 में हमारे पास जो बोइंग जहाज है उसके 20,000 से ज्यादा 3D प्रिंटेड पार्ट्स जो उसके अंदर लगाए जाते हैं। यहाँ पर कहा जा रहा है कि 780 टन ऑफ प्रिंटेड टाइटेनियम पार्ट्स जो हैं जहाज के, वो आजकल 3D प्रिंट होते हैं और डायरेक्टली आके जहाज में वो पार्ट फिट किया जाता है। इसके अलावा एरोस्पेस इंडस्ट्री के अंदर भी यूज हो रहा है। मतलब नासा इस चीज के ऊपर बहुत ज्यादा काम कर रही है, और आने वाले वक्तों में रॉकेट्स और ऐसी सैटेलाइट्स बनने वाली हैं जो कि डायरेक्टली 3D प्रिंट होंगी और दुनिया से बाहर जाएंगी आउटर स्पेस के अंदर। इसके अलावा ये 3D प्रिंटिंग जो है कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को भी कम्प्लीटली डिस्टर्ब करने वाली है। चाइना के अंदर एक कंपनी ने एक दिन के अंदर मुख्तलिफ 3 बिल्डिंग्स खड़ी कर दी 3D प्रिंटिंग की वजह से। पूरी की पूरी बिल्डिंग्स खड़ी हो चुकी हैं 3D प्रिंटिंग पे, प्रोडक्ट डिजाइन में, और बहुत ज़्यादा मेडिकल डिवाइसेस के अंदर भी बहुत ज़्यादा ये 3D प्रिंटिंग यूज़ हो रही है। आज अमेरिका के अंदर बहुत ज़्यादा जो जिस्म के पार्ट्स हैं, जैसे कि हाथ, कान, नाक, दांत वगैरह हो गए, ये सारे 3D प्रिंट हो रहे हैं। इसके अलावा जो डेंटल इंडस्ट्री है, पूरे के पूरे दांत, जबड़े, जुबान, ये सब कुछ 3D प्रिंट हो रहा है और डायरेक्ट आकर मुंह के अंदर लग जाता है। फूड इंडस्ट्री के अंदर भी इसका बहुत ज़्यादा काम आ रहा है। फैशन इंडस्ट्री के अंदर बहुत ज़्यादा काम आ रहा है। ये मशीन जो है काफ़ी ज़्यादा महंगी मिलती है, लेकिन अगर आप खरीदना चाहते हैं तो AliExpress.com पे आपको
आपको ये बहुत सस्ती मशीन में मिल जाएगी। इवन इसकी जो स्टार्टिंग प्राइस है 15,000 रुपये से, जो छोटी मशीन है 15,000 से लेके 50,000 रुपये तक आपको अली एक्सप्रेस के ऊपर ये मशीन मिल जाएगी, जिसके ऊपर आप 3D प्रिंटिंग कर सकते हैं। कोई भी मॉडल अपने कंप्यूटर में बनाएं और सिर्फ 15,000 रुपये की मशीन ख़रीद के आप उसके अंदर 3D मॉडल प्रिंट कर सकते हैं। छोटे छोटे जूते, अपने बैट, बॉल्स, कपड़े घर के अंदर ही प्रिंट कर सकते हैं। और बहुत ज़्यादा छोटी छोटी चीज़ें छोटी मशीन के ज़रिए आप अली एक्सप्रेस पे आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी। 15,000 रुपये की मशीन है, 15 से 20,000 से लेके 50,000 तक की छोटी मशीन आपको मिलती हैं, जिस पे आप सब कुछ 3D प्रिंट कर सकते हैं। अगर आप ये मशीन ख़रीदना चाहते हैं तो उसके बारे में मैं आपको कंप्लीट कंसल्टेंसी प्रोवाइड कर सकता हूँ कि आपको ये मशीन कहाँ से किस तरीके से ख़रीदनी होंगी। नीचे डिस्क्रिप्शन में फेसबुक का लिंक होगा, फेसबुक पे आप मुझसे बात कर सकते हैं डायरेक्टली। आप आएँ, मुझसे बातचीत करें, मैं आपको बताऊँगा। इसके अलावा कॉमेंट्स में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं बिल्कुल हाजिर हूँ आप लोगों की मदद के लिए। इस टेक्नोलॉजी के बारे में आप और जानना चाहते हैं, नीचे कॉमेंट्स में मुझे बताएं कि हमें और डिटेल वीडियोज़ बना कर दें, मैं आपको डिटेल वीडियो बना कर दूँगा। ख़रीदना चाहते हैं, कहाँ से किस तरीके से ख़रीदनी है, पूरी डिटेल मैं आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ। आप मुझे फेसबुक पे मेरे साथ बिल्कुल लाइव बातचीत कर सकते हैं, मैं आपकी खिदमत के लिए हाजिर हूँ। इसके अलावा वीडियो को शेयर कर दो अपने फेसबुक के ऊपर, अपनी फेसबुक की टाइमलाइंस के ऊपर शेयर करो। इसके अलावा डिफरेंट ग्रुप्स के अंदर भी शेयर कर दो और अपने व्हाट्सएप के ऊपर, मुझे पता है सब व्हाट्सएप यूज़ करते हो, व्हाट्सएप के अंदर भी जाके इस वीडियो को जाके शेयर करो अपने दोस्तों के साथ, ताकि उनको पता चल सके कि एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग क्या है, 3D प्रिंटिंग क्या है और पाकिस्तान के अंदर हम इस चीज़ को किस तरह इंपोर्ट कर सकते हैं, इससे बिजनेस किस तरह क्रिएट कर सकते हैं और 3D प्रिंटिंग का बिजनेस पाकिस्तान के अंदर किस तरह स्टार्ट करेंगे, इससे फ़ायदा किस तरह उठा सकते हैं। घर के अंदर हम ये चीज़ खरीद के एज अ पर्सनल लेवल के ऊपर इससे 3D प्रिंटिंग से घर के अंदर कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं। मैं आप लोगों की खिदमत के लिए हाजिर हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों से भी सब्सक्राइब करवाएं, क्योंकि ये बहुत कमाल का चैनल है। आप लोगों की मदद के लिए, पाकिस्तानियों की हेल्प के लिए मेरा मिशन है इस चैनल के अंदर कि मैं आप लोगों की बाइंग डिसीजन में आप लोगों की हेल्प करता हूँ, आप लोगों के पैसे ज़ाया होने से बचाता हूँ। ये मेरा मिशन है, आप लोग मेरा साथ दीजिए इस मिशन के अंदर, पाकिस्तानियों की हेल्प करें, शेयर करें इस वीडियो को। इंशाल्लाह मैं आप लोगों की हेल्प इसी तरीके से करता रहूँगा। दोस्तों मिलते हैं आपसे फिर अपनी नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के ऑप्शन को ज़रूर दबा देना, वरना वीडियो नहीं मिलेगी। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ एंड फाइनली थैंक्स फॉर वॉचिंग।